बच्चों, आज हम सीखेंगे विल्ड एनिमल्स नेम, जंगली जानवरों के नाम। हमारा पहला एनिमल है लाइन। लाइन को हिंदी में शेर कहते हैं। हमारा दूसरा एनिमल है टाइगर। टाइगर को हिंदी में बाघ कहते हैं। हमारा तीसरा एनिमल है एलिफेंट। एलिफेंट को हिंदी में हाथी कहते हैं। हमारा चौथा एनिमल है बियर। बियर को हिंदी में भालू कहते हैं। हमारा पांचवा एनिमल है डियर। डियर को हिंदी में हिरण कहते हैं। हमारा छठा एनिमल है मंकी। मंकी को हिंदी में बंदर कहते हैं। हमारा सातवां एनिमल है फॉक्स। फॉक्स को हिंदी में लोमड़ी कहते हैं। हमारा आठवां एनिमल है वुल्फ। वुल्फ को हिंदी में भेड़िया कहते हैं। हमारा नौवां एनिमल है लेपर्ड। लेपर्ड को हिंदी में तेंदुआ कहते हैं। हमारा 10वां एनिमल है चीता। चीता को हिंदी में चीताई कहते हैं। हमारा 11वां एनिमल है जेब्रा। जेब्रा को हिंदी में जेब्राई कहते हैं। हमारा 12वां एनिमल है जिराफ। जिराफ को हिंदी में जिराफ ही कहते हैं। हमारा 13वां एनिमल है कंगारू। कंगारू को हिंदी में कंगारू ही कहते हैं। हमारा 14वां एनिमल है पांडा। पांडा को हिंदी में पांडा ही कहते हैं। हमारा 15वां एनिमल है गोरिल्ला। गोरिल्ला को हिंदी में गोरिल्ला ही कहते हैं। हमारा 16वां एनिमल है चिंपांजी। चिंपांजी को हिंदी में चिंपांजी कहते हैं। हमारा 17वां एनिमल है राइनोसोरस। राइनोसोरस को हिंदी में गेंडा कहते हैं। हमारा 18वां एनिमल है हिप्पोपोटेमस। हिप्पोपोटेमस को हिंदी में दरियाई घोड़ा कहते हैं। हमारा 19वां एनिमल है हाइना। हाइना को हिंदी में लकड़बग्गा कहते हैं। हमारा 20वां एनिमल है जेकाल। जेकाल को हिंदी में सियार कहते हैं। हमारा 21वां एनिमल है कैमल। कैमल को हिंदी में ऊंट कहते हैं। थैंक यू बच्चों वीडियो देखने के लिए।